अस्सलाम वालेकुम भाई साहब जो ये नेशनल का कुकिंग हीटर है ना, इसका 2 पिन शू भी अच्छा लगा हुआ है, ब्रास की पिने हैं और क्वालिटी आपके सामने है। इसमें 3 साइज़ हैं, इस टाइम तीनों साइज़ अवेलेबल है। और नेशनल का इसके पीछे स्टिकर भी लगा हुआ है। और इसके जो पॉइंट है ना, मैं आपको दिखाता हूँ इसके पॉइंट कैसे किए गए हैं। जिसके पॉइंट है ना, ये सब पतरी से किए गए हैं और तार भी लॉन्ग वायर लगी हुई है और एलिमेंट भी इसमें पूरा पूरा लगा हुआ है और एलिमेंट की भी क्वालिटी अच्छी है। और इसमें 3 साइज़ हैं, बंद बॉडी में क्वालिटी अच्छी है। 579 इस टाइम हाज़िर माल पड़ा हुआ है, अवेलेबल है।